हेलो गाइस और वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। तो आप लोगों की बहुत हैवी डिमांड मतलब कि आप लोगों के प्यार की वजह से हम लोग लेके आ रहे हैं चिकन चैलेंज का पार्ट 2। और आज हमारे साथ हैं ये प्यारी प्यारी गर्ल्स। आप तो दोस्तों ये रहा वो पाउडर, मैं भी लूंगा, ऐसी बात नहीं है, इनको ही करवाऊंगा, मैं भी करूंगा, उनको बड़ा अच्छा लगता है, फील अच्छा होता है। मैम ये थोड़ा सा मैं आपको दूंगा, आपको अपने अकॉर्डिंग एक सेकंड थोड़ा डालने दीजिए। हाँ आधा आपको इस नाक में डालना है, ऐसे खींचना है और दूसरा इस तरीके से खींचना है। चलो भाई लेट्स गो मैम, लेट्स गो। लेट्स गो। फेस ऊपर कर लो। देखने वाला है रिएक्शन कैसा आएगा। रिएक्शन अभी मैं इनकी बेटी से मिलवाऊंगा आपको, आरिका से। मैम जोर की खींचना है। हाँ मुझे नहीं चाहिए। सो मैं रेडी हो जाता हूँ अपना टिश्यू का बॉक्स लेके। सो दोस्तों सबसे अच्छा रिएक्शन किसका लगा प्लीज बताना। अभी शुरू होने से पहले बता रहा हूँ। हाँ ये कर लो पहले। अभी चीखें आने वाली हैं, थोड़ी सी इनकी आंखों से आंसू भी निकलेंगे। थोड़ा फेस पे ले आओ, कैमरा क्लोजअप दिखा दो मैम का। मैम कैसा फील हो रहा है अभी? गुदगुदी हो रही नाक के जलवे आने वाले हैं मेरे बाहर। जलने आने वाले में थोड़ा से हो रहा ओके आने वाली है। हाँ? नकली है आंसू तो आ चुके हैं, चीख भी आएगी अभी। A few moments later. सो ये फर्स्ट हुई है, सेकंड 1 एक चीख का 1000, दो चीख का 2000। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, पैसे की बात नहीं है हमारी। लेट्स गो। 3 हो चुकी हैं दोस्तों। सो देखते हैं इनको कितनी चीखें आती हैं। इन्होंने भी जैसे मैंने बहुत नॉर्मल सा लिया था, थोड़ा सा इनको Normal दिया फर्स्ट था, इसीलिए ज्यादा बहुत ज्यादा चीखें ना लीजिए, 1 घंटा ही चीखें मारते रहे। गौरव ये अच्छा है ना? जाले अच्छा है ना? साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। बट ये जैसी मैम फिनिश होगा ना आपको बहुत अच्छा फील होगा। हमारी जान निकलती रही। कैसा लग रहा है मैम? बहुत ही खतरनाक? ये नहीं था, ये नकली वाली थी? नकली वाली थी। ओ भाई साहब, एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह से। अब इतनी हिम्मत है कि नकली भी निकाल पा रहे हैं। वैसे तो बोला भी नहीं जा रहा था फर्स्ट टाइम जब मैंने दिया था। ये अच्छी, ये वाली सच्ची वाली है। मैं कैमरे में चेक कर लूंगा कि कितनी हुई है इनकी। अभी तक आई थिंक 4 हो चुकी है रियल वाली, एक फेक वाली है। कैश कितना मिलेगा गौरव? हेलो कोई है? मिसेस ब्रिगेंजा। वही डालूंगा मैं क्लिप अभी। लेट्स गो। हो गया, हो गया? क्या बात कर रहे हो? चला मैं बट जीत ऐसा गई। हो नहीं सकता, एक आधी और आएगी, मैं बता रहा हूँ आपको। हाँ। ये मेरा एक्सपीरियंस है, आने वाली है, एक आधी तो आएगी। दो मैम एक बार ऐसे करो, अब देखते हैं आएगी कि नहीं आएगी। बट आनी तो चाहिए, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये पाउडर हमें धोखा दे दे। बाकियों की कितनी आई थी? मेरे को 20 आई थी फर्स्ट टाइम मैंने हैं? देखी थी, हाँ। और 10 15 20 ऐसे आई थी। आपको ये 4-5 में कैसे हो गया? मेरा बड़ी स्ट्रॉन्ग है, क्या बात है। एक बार क्लैप हो जाए, एक बार क्लैप हो जाए मैम के लिए भी। क्या बात है, क्या बात है। चलो अब सेकंड हम करते हैं। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। आरिका ये पता नहीं क्यों हमारे वैसे इतना शर्माती नहीं, नखरे करिए जान उसकी करिए, मेरे को क्यों नहीं करवा रहे चैलेंज। ये है आरिका की मम्मी, और सॉरी आरिका की मम्मी नहीं, आरिका की मम्मी ये है, आरिका वो है। ठीक है, हाय तो कर दे एक बार यार। थैंक यू मेरे सो को नहीं मच कैमरे गौरव में सर, शर्मा रही है। बहुत मजा आया हमें। थैंक यू सो मच मैम। तो अब हम करेंगे सेकंड लड़की के साथ ये वाला चैलेंज। वो है गिव अप कर रही है लड़की। गिव अप मैं करने नहीं दूंगा तुम्हें। मेरी शिकागो, ये शिकागो जाने वाली है, उससे पहले मैंने तो क्या हो गया, कम ऑन शिकागो फुटबॉल, लेट्स गो। ऊपर करके जोर की, अरे खींच तो सही, छोटा सा तो नाक है। ये जो जोर की उसमें वाले में डाल, दूसरे वाले में डाल। आगे तो ये नीचे गिर रहे हैं देखो। हाँ दूसरे में डाल जल्दी से। बहुत ही मजा आया, अच्छा लगा? बहुत ही अच्छा। एक बार दिखाओ मैम को, दिखाओ मैम कितनी अच्छा लगा। आई फील सो रिफ्रेश। क्या बात, अब जल्दी कर लेते हैं कि यहाँ चीखने में सूझा हमारी। साफ पर जो मैंने इतना मेकअप किया उसका क्या होगा? बोला जा रहा है, कभी भी बोला जा रहा है। जोड़ी गीत तो ऐसे तो कर। जान नाक में जान नहीं है भाई, इसके खींची नहीं पा रही है, क्या करूँ मैं?
और अंदर ऐसे जा रहा है उसको अंदर हाँ हाँ एंजॉय, खाओ पियो ऐश करो, खाओ पियो ऐश करो। यार एक भी ठीक नहीं है यार, ये हो क्या रहा है? Few inches later. इसने ढंग से लिया नहीं है मेरे को लग रहा ओह है। माय गॉड सर, इतना अंदर तक ले गया मैंने, यहाँ चलो तक ठीक, पहुंच गया आंसू हूँ आंसू मैं। बता रहे हैं अंदर गया है, वो नीचे के अंदर गया है, बट आएगी, ताने को भी नहीं हुई थी आई एम अ भाई। लिटिल स्ट्रांग, दैट्स व्हाई गाइस। बट तुम्हें लग रहा है कि आ सकती है? सर थोड़ा सा और पाउडर दीजिए। मुझे कट कर देंगे। ये थोड़ा और डालना पड़ेगा, तो आई नहीं तो अरे सर मेरी आंखों में आंसू देख सर इसे नहीं डालना है। ढंग से गया नहीं ना, वो निकल गया। चीटिंग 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 चीटिंग। गाइस लुक एट माय आईज, व्हाट इज दिस? गहरी देखो आंखें, ये है वो थोड़ा गहरा सा लगता है, समंदर। मेरे सारा मेकअप भी करके आया है। थोड़ा सा चाहिए होगा इनको मेरे हिसाब से। ये पूरी डब्बी डाल ना। जबरदस्ती मतलब चीख दिलवानी है। ठीक तो देखो फिर चैलेंज पर अब मेरे ऑडियंस को मजा कैसे आएगा? थोड़ा सा डालो, थोड़ा सा डालो, और देखो ऐसे फेस को ना पूरा ऊपर करके फिर डालो, के अंदर ही गिरे जाके मुंडी आवे कर मुंडा डबल सैलरी। डबल सैलरी चश्मा देखो, सब भूखे। पैसों के भूखे भूखे, ढंग से भूखे। क्या अंदर डाल से सर लिया नहीं इसने। ठीक है, उसको धर की दूसरे हाथ में है फेंक दिया। ये चीटिंग कर रही है भाई, ये चीटिंग कर रही है। एक नाक से यूं बंद कर फिर खींच ले। चलो आ जाओ आ जाओ। नोटी चल जाओगे, पहले चीज मेरे मुंह पे आया सीधा। अरे नहीं आ रही भाई, जबरदस्ती मतलब आ ही नहीं रही है। ये कैसे सका? सरा भाई उल्टी आ हाय रही है, हाय, उल्टी आ रही है। पसीने पसीने हो गए यार, ठीक नहीं आ रही, क्या हो रहा है, हो क्या रहा है भाई? गाइस सॉरी, नो चिक नो। दोस्तों अब देखो मैंने ट्राई किया, अब ये आजकल के बच्चे ना इनके नाक ही बंद हो रही है। इनकी नाक में देखो छींके नहीं आ रही, मैं क्या कर सकता हूँ इस चीज में बताओ? मेरा हालत देखो आप। बेचारी पसीने पसीने हो चुकी है। दोस्तों अभी एक बार बेचारी का फेस देख लो। मैं इतना सुंदर बन के आई हाय, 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 थी हाय। और लुक एट मी, और आज मेरा शूट भी है। तो अच्छी बात है, खुल के शूट होगा एकदम से। बाय गाइस, थैंक यू। मार्केट को इज एक आदमी नहीं आएगी क्या? नो कंटेंट, मेरा कंटेंट कट हो, मेरा कट कर देना। नहीं नहीं, ये डालना तो पड़ेगा। देखो जिसको आई है, जिसको नहीं आई तो क्या कर सकते हैं। चलो ठीक है, अगर आती है तो हम कैप्चर कर लेंगे, लेकिन अब थर्ड पे चलते हैं क्योंकि ब्लॉग बहुत ही बड़ा हो जाएगा। थैंक यू मानवी। गाइस देखो आपने बोला था गर्ल्स के साथ ही चैलेंज करो, अब कहाँ से लाओ इतनी लड़कियां ढूंढ ढूंढ के भाई, बड़ा मुश्किल है यार। सो जो मेरे भाई बंधु से आसपास रहते हैं, जिनके साथ हम लोग मिलजुल के काम करते हैं, उन्हीं को पकड़ के मैं चैलेंज कर सकता हूँ। रोडों पे जाके मैं चैलेंज नहीं कर सकता, बड़ा मुश्किल होता है, कोई ट्रस्ट ही नहीं करता कि पता नहीं क्या सुधारा भाई। तो चलिए ये है अंश। सो एक बार अंश, आप फर्स्ट टाइम मेरे ब्लॉग में आए, किसी को हेलो हाय नमस्ते कुछ करना चाहेंगे आप? So hello everyone, my name is Ansh Patel and इनका भी चैलेंज है, चैलेंज करो। इनका भी चैनल है YouTube के ऊपर, क्या नेम है? so मेरा चैनल का नाम है द अंश पटेल। द अंश पटेल, आप लोग जाके फॉलो कर सकते हो। मैं आपको स्क्रीन पे आपको दिख गया होगा, इनके चैनल का नेम भी मैं लिख दूंगा। चलो शुरुआत करते हैं अंश के साथ। इसको छींके आती है या ये भी फ्लॉप हो जाता है? फ्लॉप। ऐसा नहीं हो सकता। आपको अंश आधा तो इस वाली नाक के होल में लेना है, आधा दूसरी वाली नाक के होल में लेना है, ठीक है? और इतना सा नहीं, उतरो, उठाओ तो सही, डरो मत। हाँ आधा ढाले पूरा, हाँ ऐसे डालो नाक में सीधा और खींच लो जोर की। हाँ दूसरी में डालो। मैंने चीटिंग नहीं की, मैंने सुन डाला सर। चलो अब हो सकता है छींके भी आए। तो तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? मानवी ने चीटिंग करी है? मानवी नो। नहीं ना, जोरी खींचो खींचो, नाक में लगाओ अभी। हाँ चलो भाई, चलो भाई अब देखो क्या होता है। कुछ नहीं कर रहे। ओ भाई, इसका मेरे जैसा हो रहा है। जोर की ले लो अंदर। चलो देखते हैं यार क्या होता है फाइनली। ये खांसी कैसे आ रही है भाई? छींक आनी चाहिए, चीटिंग चैलेंज था, खांसी कैसे आ रही है? ए ए ए ए अरे लग रहा है यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, मेरे को लग रहा है। शुरुआत हो चुकी है दोस्तों। जिसका होता है नाक छोटा सा और वो भी बंद, उनको कोई छींके नहीं आती हैं। मैं समझ गया ये चीज। दूसरा थोड़ा सा क्लोज आके मेरे भाई का फेस तो दिखाओ यार, ऐसे मत करो। चांद जैसा चेहरा है, छींकों के साथ अगर नजर आ जाए। ए ए ए अच्छी। यू वांट टिश्यू ब्रो? आज करो कोई देखो अगली बार से चैलेंज नहीं करेंगे। बहुत छींके आती हैं और आपने देखा ये कितनी छींके, 20 छींके मारी थी मैंने, और मैंने बीच में एक दो बार पहले भी ले रखा है, ये ऐसी बात नहीं है। अब एक और छींक आने वाली है। 1 2 3 4 5 6
कैसा लग रहा है मित्र? अच्छा लग रहा है? कुछ बोलो, आवाज निकालो थोड़ी। आवाज ही नहीं निकल रही। आवाज नहीं निकल रही है, सीधा छींके निकल रही है। आवाज की जगह सीधा छींके बाहर आ रही है। रोते थोड़ी ना यार, कभी कभी फेल हो जाते हैं, कभी कभी हम पास हो जाते हैं। ये फेल हो गए ना, क्लास 10th में फेल हो चुका है, रो रहा है। भाई सर मैं 12th पास हूँ। पास है तो मैं मजाक कर रहा हूँ यार, पर तू रो क्यों रहा है? रोते थोड़ी ना यार, यार क्या बात होगी यार। कैमरा में टेढ़ा हो जाए आपको नाक साफ करने के चक्कर में, पीछे से नाक साफ कर रही है अपनी। इसके बाद आगे छोड़ भाई इसके तो बंद ही नहीं हो रहे हैं। ये खुचर खुचर की जो आपको आवाजें आती हैं, ये गलती की है, इसको मैं बताता हूँ। अभी चीखेगी, निकालेगी अपनी। भाई इसकी तो बंद ही नहीं हो रही। तो सही है ना, अच्छी बात है। कंटेंट मिलेगा मेरे को, अच्छा कंटेंट मिलेगा। बहुत ज़्यादा पाउडर लिया। हाँ कोई नहीं। एक्सक्यूज मी गाइस, मैं कहना चाहूंगी मैंने भी पाउडर बहुत अंदर लिया था। अरे चीटिंग करी तुमने। नहीं सच्ची में लिया था, होता है किसी को आती है, किसी को नहीं आती, किसी को ज्यादा आती है कि पैर को सब हो जाते हैं, सबको हो जाते हैं। ओके मानी प्लीज कैमरे से देखना, अच्छे से नजर आए ना कृष्णा, प्लीज मेहनत खराब हो जाएगी। और मेरे सब्सक्राइबर को अच्छी वीडियो कैसे मिलेगी देखने को यार। भाई इसकी तो बंद गिनी आपने। मैं कैमरे में गिन लूंगा वीडियो को, जब मैं देखूंगा 11वीं 12वीं चीज होगी जब मेरा गौरव सर का रिकॉर्ड तो मेरी जब 20 थी, आप देखते हैं इसकी 11 या 12 शायद हो चुकी है अंश की, हो सकता है तोड़ भी दे, ब्रेक कर दे मेरा रिकॉर्ड। अभी लग रहा है आने वाली है। एक तो आएगी सर, एक तो आएंगी। इसको करने के बाद ना आवाज अंदर से ऐसे दब जाती है, एक तो आएंगी। गाइस अब अपना एक्सपीरियंस बताइए, छींक मारते मारते कैसा लग रहा है, अंदर से कैसा फील हो रहा है इसको करने के बाद? पहली बात तो मेरी आवाज़ नहीं निकलती नहीं लग रहा है कि आवाज से पहले चीख निकल रही। और बहुत ठंडा ठंडा लग रहा है ठंडा ठंडा, एसी की जरूरत नहीं है, इसको डालो नाक में, लाइव जंगल आला है। और ऐसा लग रहा है और एक आएगी। और एक और आएगी। मैं पीछे जाती हूँ। आई होप आप लोगों को ये चैलेंज अच्छा लगा होगा। मैं थोड़ा अटक रहा हूँ क्योंकि मैंने वो डाला है तो मैं अच्छे से बोल नहीं पा रहा हूँ। सो अच्छा लगा होगा तो आई होप आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। ये दिमाग में चला गया इसका, ये दिमाग में ना। सो ये क्या कहना चाह रहे हैं वो मैं आपको क्लियर करता हूँ। और अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट सेक्शन में लिख देना कि आपको कौन सा ज़्यादा पार्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। भर दो कमेंट सेक्शन एकदम भर दो, फुल ऑन कर दो कि आपको अभी तक किसका अच्छा लग रहा है। अभी तानिया रह गई जो लास्ट टाइम आप लोगों ने देखा था, जो फ्लॉप हो चुकी है। मेरे तो बीच ठीक है, आप लोग देख चुके हो, आंसू देख चुके हो, रोना देख चुके हो, आवाज़ बैठ गई थी वो भी सुन चुके हो, देख चुके हो। अब यही पे खत्म करते हैं अंश का ये वाला पार्ट। थर्ड पार्ट हमारा ये वाला होगा, जो तीसरी लड़की है वो है तानिया मल्होत्रा। गाइस प्लीज गौरव सर के चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए, अरे बोलना तो क्योंकि उनको एक ट्राइपॉड लेना खरीदना बहुत जरूरी है। गाइस मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे को ट्राइपॉड लेना है, मेरे हम को 10-10 मिनट तक फोन पकड़े रहते हैं vlogs 10 के मिनट लिए। तक हम लोग फोन हाथ में, हमारे हाथ सूज जाते हैं। प्लीज गाइस इस वीडियो को लाइक करिए, We want money। शेयर करिए, सब लोग बहुत। और सर की ओवर एक्टिंग बंद कराइए। बाय बाय। ये हाथ ही ऐसे नहीं कर देती है ढीला सा, कहीं छींक आएगी। इसको तो मेरे को लग रहा है डब्बी भी कम पड़ेगी। ये देखो सामने ले रही है, ऐसी बात है। थोड़ा क्लोजअप ले आओ, थोड़ा क्लोज कर दो कि लोगों को दिखे कि लेती है, ये फेंक देती है जो कि खींच। देखो ये देखो, हाँ अब दूसरी लिया नाक लिया में लिया लिया। वही गया है, ऐसी बात नहीं है। फील हुआ, दिखा है, गया है कि नहीं गया। हले तो तुम्हारी बातें चीकू मुंह से आती हैं। चीखें नहीं आती हैं, ऐसे आवाजें जरूर आती। शांति। शांति इसलिए है, हम सोचते हैं शांत हो जाए, शायद छींक आ जाए। 1 2 बहुत सार की खड़ी हो गई। 4 टिश्यू पेपर लेके गए, मुझे समझ नहीं आया, चीख तो आने दे। 5 6 मजा आ रहा है। 7 8 देखो तो सारा अंदर ले लिया मैंने। 9 मैंने भी लिया था। 10 आजकल की लड़कियों में जान ही नहीं है, नाक इनके इतने छोटे छोटे हैं
और इनके नाक छोटे छोटे, उनके भाव बंद भी हैं, कुछ अंदर जा ही नहीं रहा बेचारा, क्या चीखें आएंगी। आंखें फुला रही हैं, ऐसे कर रही हैं, चीखें नहीं आ रही। ठंडा ठंडा लग रहा है तो ये ठंडा चैलेंज था हमारा, ठंडा लग गया, हमारा चैलेंज खत्म हो गया है। इतना ही ठंडा हम लगवा सकते हैं, बहुत ही बड़ा व्लॉग हो चुका है। तो गाइस मेरे को फायदा नहीं करने का, वैसे मैंने बोला है तो मैं कर लेता हूँ। चलो एक बार आप प्लीज पकड़ेंगे, मैं फटाफट से मैं भी लेता हूँ। इसकी छींके मैं निकालता हूँ, रुको, चश्मा डालो, मेरा चश्मा उड़ के जाएगा, क्योंकि मेरे को कम से कम 10-15 छींके आने वाली हैं। कुछ ज़्यादा हो गया। मेरे नाक से अभी भी सामान निकल रहा है। लेट्स गो। कैसा फील हो रहा है गौरव सर? जाता लगा लिया मैंने यार, ऐसा लग रहा है बेस्ट। बहुत ज़्यादा ले लिया यार। दोनों की हालत देखो गाइस। प्लीज ये थंबनेल पे लगा देना ये वाली फोटो। तो गाइस सच्ची बताऊं, बहुत ज़्यादा चला गया है, मजाक से हटके। ये व्लॉग के लिए नहीं है, और आपको दिखलाओ। बोल नहीं पाते बता इसको सूंघने के बाद। ये एक। सो दोस्तों, मुझे तो आनी है, मेरे को पता ही है। मैं इसकी छींके भी मारूंगा साथ में। ये 5। कोई हंसता ही नहीं है। कोई एंटरटेनमेंट ही नहीं है, सिर्फ मैं ही हंस रहा हूँ अपने। मैं कैमरे के पीछे हूँ। कैमरे के पीछे भी हंस रही है, देखो साथ कैसे करी है। नहीं सर, ऐसे डब्बा ने कैसे टिड़ी थी। अरे है ये गले में क्यों लग रहा है? शुक्र है कुछ तो हो रहा है। बस करो भाई यार। टिश्यू, यहाँ मैं फट गया हूँ, टिश्यू की बात कर रही हूँ। गाइस मेरे को लग रहा है आएगी। नकली नहीं होती है कुछ भी, इसमें सब असली होता है। आती है तो आती है, नहीं आती है तो नहीं आती है। हैवी छींके। कैमरामैन आज का अच्छा नहीं है, इतनी बार कैमरा इधर उधर हुआ है। सॉरी। कैमरा इतना मत खराब, कट करना पड़ेगा। एंटरटेनमेंट हो रहा है ना, कैमरा मूव कर रहे तो। गाइस दोबारा मत बोलना कि पार्ट 3। अब 2 तक बहुत है। और प्लीज रिक्वेस्ट है, कमेंट करके जरूर बताना। इतनी मेहनत लगती है, देखो लड़कियां पकड़ के लेके आनी पड़ती है, कहीं ना कहीं रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, प्लीज मेरे साथ ब्लॉग में आ जाओ। और इतनी चीखें मारनी पड़ती हैं, तो एक लाइक बनता है, इस चीज में बनता है कि नहीं बनता? यस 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 यस। 4 लाइक और करा देंगे, आगे 3 को बोल के और करा देंगे। और कमेंट नहीं बनता कि कैसा किसका Yes. है ना, कमेंट बनता है ना, यस Yes. बोल दो, वो करेंगे। नहीं तो दोबारा तीसरे ब्लॉग में भी आना पड़ेगा मैं ऐसे। इसी में पूरा तसल्ली कर देना। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो गाइस, बड़ी मेहनत लगती है, प्लीज़ कर लो यार। और आपको बताया ना कितने गरीब में ट्राइपॉड भी लेना है, GoPro भी लेना है। तो आप लोग अगर हेल्प नहीं करोगे तो कैसे होगा? मेरे को लग रहा है बस एक आदमी रहेगी, यहाँ तक है ठीक, वो निकल नहीं रही बेचारी, फंस गई यहाँ पे। चलो व्लॉग को करते हैं एंड एक छींक के साथ। तो गाइस बहुत लंबा व्लॉग बन जाएगा। सो
आप भी आ जाएं इधर। थैंक यू सो मच गाइस एंड थैंक यू सो मच एवरीवन। बाकी 2 लोग चले गए हैं, उनको भी मेरी तरफ से थैंक यू। आप मेरे ब्लॉग में आए, मेरी हेल्प करी। और गाइस अगर आप लोगों को ये ब्लॉग अच्छा लगा है, थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, इतना से भी अच्छा लगा है, तो गाइस प्लीज़ लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना। और ज़्यादा अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। और एक कमेंट, सिर्फ एक कमेंट कर देना। सारे जितने भी लोग भी देख रहे हैं, एक कमेंट कर दो, थोड़ा सा बस, कुछ भी लिख देना। कमेंट की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, सब्सक्राइबर बाबू, एक कर दो। और बस, नाक से और क्या ज़्यादा नहीं बोल पाऊंगा मैं। मिलते हैं ऐसे किसी और नए ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय कर दो गाइस, बाय। बाय बाय।